नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ओमी और आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल मेडिफैक्ट में। दोस्तों, मेरे चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आपको प्राप्त होते रहें। धन्यवाद। तो दोस्तों, आज मैं जिस खांसी की दवा की बात करने जा रहा हूँ उसका नाम है बेनाडिल का फार्मूला। जैसा कि आप दोस्तों देख सकते हैं, जहाँ पर मेरा अंगूठा रखा हुआ है यहाँ पर लिखा हुआ है बेनाडिल का फार्मूला। जी हाँ दोस्तों, और उसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं आपको पास ला करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कफ कोल्ड एंड स्टोर थ्रोट। जी हाँ दोस्तों, नीचे लिखा हुआ है हिंदी में यहाँ पर खांसी, सर्दी और गले के खराश से आपको ये राहत दिलाती है। जी हाँ दोस्तों, तो मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूँ दोस्तों, यदि आपको खांसी वगैरह है, यदि आपको कोई सूखी खांसी है या बलगम है या आपको बहुत पुरानी खांसी है जो नहीं जा रही है, तो आप इस दवा का यूज़ कर सकते हैं। इस दवा का ये दवा जो है बहुत ही अच्छी दवा है और ये आपको पुरानी से पुरानी खांसी जो है उसको जड़ से मिटा देगी। जी हाँ दोस्तों, तो मैं भी आपको इसके लेने का तरीका बताऊंगा, इसे आप कैसे ले सकते हैं। क्योंकि दोस्तों बहुत से ऐसे लोग हैं जो बेनाडिल लेते हैं लेकिन उनको असर नहीं होता है, तो वो सही तरीके से नहीं ले पाते हैं, इसलिए वो अपना कार्य सही रूप से नहीं कर पाती है, जिसकी वजह से आपको खांसी की शिकायत रहती है। तो दोस्तों चलिए अब हम इसकी पैकेजिंग की बात करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो मेरे हाथ में है ये प्लास्टिक की बोतल है। जी हाँ दोस्तों, पहले एक कांच की बोतल में आती थी लेकिन अब कांच की बोतल बंद कर दी गई हैं, तो इसमें प्लास्टिक की बोतल में आती हैं। दोस्तों ऐसा इसलिए किया गया है क्योंकि जो कांच की बोतल होती थी वो गिर जाती थी या कहीं पर ट्रांसपोर्ट वगैरह में टूट जाती थी जो कांच की बोतलें, तो उसमें नुकसान होता था। इसलिए कंपनी ने जो नया निकाला है वो निकाला है कि प्लास्टिक की बोतल में ये हमारी जो दवाई आती है प्लास्टिक की बोतल में। जैसा कि आप देख सकते हैं मैं इसको दबा रहा हूँ, तो ये प्लास्टिक की बोतल है, जिससे तो दोस्तों जब से प्लास्टिक की बोतल आ गई तब से ये बहुत ही अच्छा हो गया और ये फूटती नहीं है। दोस्तों इसके बाद हम इसकी क्वांटिटी की बात करते हैं। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ 450 ml आपको मिल जाती है 158 रुपये में। जी हाँ दोस्तों, तो मैं आपको MRP रुपये दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जो मेरा कैमरा है वो भी ज़रा सा इसको रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा है, तो अभी मैं रिकॉग्नाइज करा के आपको दिखा देता हूँ कि कितने रुपए की आपको मार्केट में मिलती है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है MRP रुपीज़ इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस। जी हाँ दोस्तों, और उसके नीचे आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है 158 रुपये। जी हाँ दोस्तों, ये 158 रुपये की आपको 450 ml मार्केट में मिल जाती है। और उसके बाद दोस्तों आपको मैं यहाँ पर मैन्युफैक्चर डेट वगैरह दिखा देता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर धुंधला धुंधला दोस्तों यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि जो इसकी मैन्युफैक्चर डेट है वो आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे की ओर दिखाई दे रही है। मैन्युफैक्चर डेट जो है वो है 11/16 की। जी हाँ दोस्तों, 2016 में बनाई गई है ये दवाई। और उसके बाद दोस्तों इसकी जो एक्सपायरी मिल जाती है हमें वो है 2018 की। 2 साल की हमें इसकी एक्सपायरी मिल जाती है, जो कि लमसम ठीक ही है दोस्तों। उसके बाद मैं आपको इसके कॉम्पोजिशंस वगैरह दिखा देता हूँ। तो मैं इसे पास ले आता हूँ थोड़ा सा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ ऊपर लिखा हुआ है डाईफेनहाइड्रोमाइन लिखा हुआ है, हाइड्रोक्लोराइड है, अमोनियम क्लोराइड है एंड सोडियम साइट्रेट सिरप है। जी हाँ दोस्तों, बेनाडिल कफ फार्मूला है। उसके बाद मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ डोजेज। जी हाँ दोस्तों, इसको आप बहुत ध्यान से देखें। तो यहाँ लिखा हुआ है नॉट टू बी यूज फॉर चिल्ड्रन बिलो 2 ईयर ऑफ द एज विदाउट मेडिकल एडवाइस। जी हाँ दोस्तों, यदि आपको जो बच्चा है वो 2 साल की उम्र से कम है तो आप अगर उसको देना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने डॉक्टर से सलाह ले लें, उसके बाद ही इससे आप अपने बच्चे को पिलाएं। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद आप देख सकते हैं लिखा हुआ है चिल्ड्रन 2 to 5 ईयर। दोस्तों यदि आपका जो बच्चा है वो 2 से 5 साल की उम्र है उसकी, तो उसे आधा चम्मच आपको इस दवाई को पिलाना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ देख सकते हैं आधा चम्मच 1/2 लिखा हुआ है, हाफ चम्मच आपको पिलानी है यदि आपका बच्चा 2 से 5 साल के बीच में है। 2.5 ml। जी हाँ दोस्तों, इसके बाद आप देख सकते हैं लिखा हुआ है 6 से 12 साल का बच्चा अगर यदि है आपका, तो उसको 1 चम्मच पूरी पिलानी है। जैसे कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है 5 ml। जी हाँ दोस्तों, आगे लिखा हुआ है 5 ml यदि आपका बच्चा 6 से 12 साल का है। और उसके बाद देख सकते हैं कि ओवर 12 ईयर एंड एडल्ट। जी हाँ दोस्तों, यदि 12 साल से ऊपर का बच्चा है और यदि एडल्ट हैं तो उन्हें 2 चम्मच आपको इसको पिलाना है। जैसे कि आप देख सकते हैं लिखा हुआ है 10 ml। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं फिर लिखा हुआ है आगे डोज टू बी टेकन एवरी 4 आवर। जी हाँ दोस्तों, इसकी जो आप डोज लेंगे वो 4-4 घंटे के दरमियान लेंगे। आपको 1-1 घंटे या 4-4 घंटे के बाद लेना है, 1-1 घंटे में नहीं लेना है। ऊपर अगर आप लेते हैं ऐसा करते हैं तो दिक्कत हो सकती है, आपको 4-4 घंटे में आपको इसको लेना है। फिर उसके बाद देख सकते हैं यहाँ लिखा है नॉट टू एक्सीड 12 टी स्पूनफुल इन 24 आवर। जी हाँ दोस्तों, इसमें ये कह रखे हैं कि आपको 24 घंटों में केवल 12 बार ही इसको पीना है। जी हाँ दोस्तों, 12 बार से ज़्यादा, 12 बार या 12 चम्मच से ज़्यादा आपको इस दवाई को नहीं पीना है। 24 घंटे या कहते हैं 1 दिन के अंदर आपको केवल 12 चम्मच इस बेनाडिल दवाई को पीना है, उससे ज़्यादा नहीं पीना है। और यदि इसके बाद आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कंसल्ट फिजिशियन इन केस कफिंग
persist for more than 4 days or if you have any medical condition of pregnancy or ब्रेस्ट फीडिंग और टेकिंग अदर मेडिकेशन। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि यदि आपको 4 दिन से ज़्यादा खांसी आ रही है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे दे रखा है, ये प्रिकॉशंस में आता है कि आपको सावधानी क्या बरतनी है। सावधानी दोस्तों ये बरतनी है आपको कि यदि आपके घर में प्रेग्नेंट औरत है या महिलाएं हैं, वो अगर प्रेग्नेंट है तो उनको आप ये दवा नहीं दे सकते हैं। और यदि आप उनको दवा देना चाहते हैं तो पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ले लें, उसके बाद ही ये दवा आप उनको दें, उनको यदि खांसी आ रही। और यदि दोस्तों आप देख सकते हैं लिखा हुआ ब्रेस्ट फीडिंग और टेकिंग अदर मेडिकेशन। तो यदि अगर जो आपके महिलाएँ हैं वो अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं या वो फीडिंग कराती हैं मिल्क, तो उनको भी आप इसे नहीं दे सकते हैं। अगर यदि देना चाहते हैं तो आप पहले अपने डॉक्टर से सलाह ले लें, उसके बाद ही दें। और यदि अगर आपको कोई दूसरी प्रकार की दवाई वगैरह चल रहा है, इलाज चल रहा है, तो उस समय भी आप इसको नहीं दे सकते हैं। अगर देना चाहते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ले लें, तो उसके बाद ही आप इसको दें। उसके बाद देख सकते हैं लिखा हुआ है ईच 5 ml कंटेन्स। यहाँ दोस्तों यहाँ पर आपको कॉम्पोजिशन मिल जाते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं, आप पढ़ लीजिएगा। मैं आपको यहाँ पर पास ला करके दिखा देता हूँ कि इसमें क्या क्या है, तो आप इसको आराम से पढ़ लीजिएगा बैठ करके घर में। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ कलर लिखा हुआ है, तो कलर आप देख सकते हैं कार्मोसिन्स है, और उसके बाद सनसेट येलो है, FCF है, और उसके बाद देख सकते हैं एरेथोसिन कैरामेल IP है। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद आप देख सकते हैं इन प्लीजेंट फ्लेवर्ड मेंथोलेटेड सिरप बेस है, इसमें आप देख सकते हैं। और कॉशन में दे रखा है इट इज़ डेंजरस टू टेक दिस प्रिपरेशन एक्सपर्ट अंडर मेडिकल सुपरविजन। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है कीप आउट ऑफ रीच ऑफ चिल्ड्रन। यहाँ दोस्तों आप कोई भी दवाई हो उसको अपने छोटे बच्चे से दूर ही रखें, वरना अगर वो इसको पी लेता है या तो दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों इसको अपने बच्चों से दूर रखें। इसको आप देख सकते हैं स्टोरेज जो कंडीशन इसकी दे रखी है इसको रखने की, तो वहाँ दे रखते हैं स्टोर अवे फ्रॉम एक्सेसिव हीट। जी हाँ दोस्तों, यहाँ ज़्यादा गर्म जगह हो या जहाँ आग वाग जलती हो या किचन में आप इसको ना रखें, क्योंकि इससे हो सकता है ये कांच की सॉरी दोस्तों ये प्लास्टिक की बोतल हो सकता है जल सकती है। उसके बाद देख सकते हैं डायरेक्ट सनलाइट डू नॉट फ्रीज, इसको आपको फ्रीज यूज में नहीं रखना है। और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है कंट्राडिक्शन इफ़ यू हैव हाइपर सेंसिटिव टू प्रोडक्ट और इंग्रेडिएंट्स। तो आप देख सकते हैं यहाँ पूरा आपको इसको पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आप इसके बाद देख सकते हैं नीचे यहाँ पर आपको जो दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पे है आल्सो अवेलेबल। जी हाँ दोस्तों, तो यहाँ आप देख सकते हैं बेनाड्रिल आपकी आती है, तो यहाँ पे बहुत छोटा छोटा लिखा है ड्राई कफ एक्टिव रिलीफ फॉर ड्राई कफ एंड स्टोर थ्रोट। जी हाँ दोस्तों, आपको ये दो भी मार्केट में मिल जाएंगे, तो मैं आपको इनको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों एक मिनट में आपको इसको साफ करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अभी मेरा जो कैमरा है उसको रिकॉग्नाइज़ नहीं कर पा रहा है। हाँ दोस्तों, अब इसने थोड़ा रिकॉग्नाइज़ कर लिया। तो आप देख सकते हैं ये बेनाड्रिल जो है वो DR है, ये भी हरी कलर की जो बेनाड्रिल है ये है। तो ये आपकी जो है ये है कंजेशन की है, ये कंजेशन रिलीफ है फॉर कफ विद पहलगम। इसमें जो लिखा हुआ है हरी वाली जो आपकी ये हरी वाली है ये आपकी कंजेशन की है, और आपकी ये है जो ड्राई कफ वगैरह के लिए है, सूखी खांसी वगैरह के लिए है। तो दोस्तों अब मैं आपको बता देता हूँ कि इसे आपको कैसे लेना है। तो दोस्तों आपको इसे पहले तो जितना भी आपने इसमें डोजेज देखा है उस डोजेज के हिसाब से आपको 1 चम्मच या 2 चम्मच जितना भी आपको लेना है इसे पी लीजिए। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, हल्का गुनगुना पानी कर लीजिए। जी हाँ दोस्तों, बहुत ध्यान दीजिएगा कि हल्का गुनगुना पानी कर लीजिए, और उस हल्के गुनगुने पानी को 1 या 2 चम्मच उस हल्के गुनगुने पानी को पी लीजिए। जैसा ही आप दोस्तों ऐसा करेंगे तो ये जो बेनाड्रिल है ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही अच्छा असर करेगी आपकी खांसी पे। जी हाँ दोस्तों, यही तरीका होता है। दोस्तों गलती यहाँ पर क्या करते हैं लोग कि वो बेनाड्रिल पी लेते हैं, उसके बाद गर्म पानी नहीं पीते हैं, जिसकी वजह से वो सही ढंग से असर नहीं कर पाती है। तो दोस्तों जब भी आप बेनाड्रिल लें तो उसके बाद आप थोड़ा सा गर्म पानी ज़रूर पिएँ। और उसके बाद दोस्तों हो सके आप तो इसके बाद आधा 1 घंटा तक आप पानी वगैरह ना पिएँ, जिससे कि आप जाके अंदर अच्छे से अपना असर दिखाए और आपकी खांसी को जल्दी से जल्दी ठीक कर दें। फिर उसके बाद दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ भी कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं, लेकिन वो आपके देखने लायक नहीं हैं। तो दोस्तों चलिए मैंने आपको जो मेन इसके पॉइंट्स वगैरह थे मैंने बता दिया है आपको, यूजेस वगैरह साइड इफ़ेक्ट। तो दोस्तों इसका मैंने आपको यहाँ पर बता ही दिया है कि साइड इफ़ेक्ट क्या है, प्रिकॉशंस मेन है आपको दोस्तों। तो आप दोस्तों इस जो बेनाड्रिल कफ फार्मूला है इसको आप अपने घर में रखिए, और बहुत ही अच्छी दवा है ये कफ वगैरह के लिए। को अगर आपको खांसी आ रही है, आपको बहुत सी पुरानी खांसी है, वो सब सही कर देती है ये। तो दोस्तों यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और इसे शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।